हेलो डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू कनिकाज नर्सिंग एकेडमी। मैं हूं डॉक्टर कनिका। और चलिए आज हम बात करते हैं एक इजी सा निमोनिक जिससे हम याद रखेंगे ऑस्कल्टेशन ऑफ हार्ट साउंड्स। तो हार्ट साउंड्स को ऑस्कल्टेट सभी स्टूडेंट्स करना सीखते हैं। ये भी पता है कि हमें ऑस्कल्टेशन करनी है 4-5 एरियाज में, बट वो एग्जैक्ट लोकेशंस क्या हैं, कैसे आप याद रखें और कौन से एरिया को हम ऑस्कल्टेट कर रहे हैं, इसके लिए निमोनिक है। तो एरियाज हम पहले देख लेते हैं। एओटिक है, पल्मोनिक है, अर्ब्स पॉइंट है, ट्राइकस्पिड है, मिट्रल वॉल्व है। तो एओटिक वॉल, मिट्रल वॉल, पल्मोनिक वॉल, अर्ब्स पॉइंट एंड ट्राइकस्पिड वॉल। तो दोनों जो एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्स हैं और दोनों जो सेमील्यूनर वॉल्स हैं उनको हमने ऑस्कल्टेट करना है। उसको याद रखने के लिए जो निमोनिक है, बहुत इजी अच्छा सा निमोनिक, जैसे हमारा जो एवोल्यूशन हुआ था ह्यूमन बींग्स का, वो कहाँ से हुआ था? एप से। तो ये निमोनिक है एप टू मैन। सो एप टू मैन मतलब APE, T एंड M हमने यहाँ से लेना है। ए से एयोटिक फर्स्ट, देन P से पल्मोनिक, देन उसके बाद E से अर्ब्स पॉइंट, T से ट्राइकस्पिड एंड M से मिट्रल। तो एप टू मैन हम याद रखेंगे। लोकेशंस आपको मैं बता देती हूँ ऑस्कल्टेशन वाली। तो एयोटिक को जो है दैट इज एट द सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस टू द राइट साइड ऑफ द स्टर्नल बॉर्डर। यहाँ पे दिखा भी रखा है, दिस इज द एरिया वेयर वी हैव टू ऑस्कल्टेट। एंगल ऑफ लुईस के जस्ट राइट साइड में हम बात कर रहे हैं। और उसी के पैरेलल अगर हम देखें, पल्मोनिक को हम ऑस्कल्टेट कहाँ करेंगे? सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस टू द लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर। तो ये दोनों हो गई एप टू मैन में AP। थर्ड जो है, हमने थर्ड ऑस्कल्टेशन करनी है अर्ब्स पॉइंट पे, विच इज एट द थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस टू द लेफ्ट ऑफ स्टर्नल बॉर्डर, जस्ट बिलो द पल्मोनिक एरिया। Then moving ahead to the T, that is tricuspid, fifth intercostal space to the lower लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर यहाँ पे। एंड मिट्रल इसके बिल्कुल थोड़ा सा एडजेसेंट मिड क्लेविकुलर लाइन के पास। हम यहाँ पे जो डॉटेड लाइन लगी हुई है ये है मिड क्लेविकुलर लाइन। ये है मिट्रल जहाँ पे एपेक्स ऑफ द हार्ट प्रेजेंट है। ये पीछे हार्ट भी दिख रहा है, तो एपेक्स ऑफ द हार्ट है। दिस इज द PMI, दैट इज पॉइंट ऑफ मैक्सिमल इम्पल्स, हमको यहाँ पर मिलेगी। और लोकेशन है फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस एट द मिड क्लेविकुलर लाइन। यहाँ पर इसकी एग्जैक्ट लोकेशन है। सो एप टू मैन हम याद रखेंगे। सो दिस इज हाउ इट इज टू बी ऑस्कल्टेटेड। पहले आपने यहाँ पे रख के ऑस्कल्टेशन पॉइंट जो है एयोटिक वॉल्व का है, देन ऑस्कल्टेशन पॉइंट फॉर द पल्मोनरी वॉल्व या पल्मोनिक वॉल्व, ये नीचे दिख भी रही है वॉल्व हमें। देन उसके बाद है अर्ब्स पॉइंट, उसके नीचे है ट्राइकस्पिड वॉल्व, एंड उसके बाद है मिट्रल वॉल्व। सो दिस इज हाउ we are going to assess all the 5 areas, and we have to remember this by the mnemonic ape to man: aortic, pulmonic, Erb's point, tricuspid and mitral valve की auscultation. So I hope आपको अच्छा लगा होगा ये याद रखना ape to man वाला mnemonic to remember the points of auscultation of heart valves या heart की auscultation के points. थैंक यू सो मच, एंड ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसी लगी, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू।